ये आप लोगों को कैसा लगा। तो ये सनग्लास पहन के ही ये वीडियो करना चाहती है। मैंने बोला ठीक है कोई बात नहीं, जो क्या हो जो मर्जी है वही करो। तो गाइस आज हम लोग 50 पानी पूरी चैलेंज कर रहे हैं। तो इसके पास है 20 और मेरे पास है 30। हमारे पास आज है पानी पूरी का पहाड़, और इतना बड़ा पहाड़ है, देखो इसका मुंह भी नहीं दिख रहा है, दिख रहा है अच्छे से। इस वीक बहुत इंटरेस्टिंग ईटिंग चैलेंज आने वाले हैं। तो गाइस मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, नहीं तो आप लोग नहीं देख पाओगे। सो गाइस चैलेंज स्टार्ट करते हैं। पानी बहुत अच्छा हुआ। नेक्स्ट डे चैलेंज है। इसका तबीयत थोड़ी सी खराब है गाइस। इसका हालत देखो, इसका खाने का बिल्कुल मन नहीं है, फिर भी चैलेंज कर रही है। इसके लिए एक लाइक कर दो गाइस। तुम खाओगे? खाओगे? आज पता ना बोले जल्दी से खाओ, इसका प्लेट खत्म करना है। तो तुझे नया दरकार नहीं। ये अभी तक एक भी नहीं खत्म कर पाई और चैलेंज करने आ गई है। दोनों मिलकर खत्म करो। मेरे पास भी बहुत सारा है। ठीक है छोड़ा छोड़ा दीदी को छोड़ा तो ताड़ी खा ताड़ी खाओ। जल्दी से, मेरे पास अभी भी बहुत सारा है। सीजा कोথায় গেলি? এদিকে আয়, इधर आ जाओ, इधर आओ। কেন ওরা বলি আয় দেখা যাচ্ছে না। হ্যাঁ হ্যাঁ চল আয় এদিকে। অনেকগুলো। আচ্ছা নাস্তা তাকে খাচ্ছ কোনটা কি করতে হবে? হ্যাঁ अच्छा लग रहा है। খাওয়ানো মুলা আমার ছাতা हाँ हाँ नहीं हो रहा है। नींबू
आज का चैलेंज थोड़ी सी अलग है गाइस। कौन जीतता है देखते हैं। अलग बात। मेरा 8। अभी खाओ। मेरे अभी भी 8 है और इसके 4। और निकल गया, उसका हो गया। हाँ, और 3 है इसके, और मेरे अभी भी कितना सारा है। यही जीत जाएगा। और एक चले आओ। गाइस ये इतना और नहीं हो रहा है मुझसे। लो मुंह के अंदर जो है वो खत्म करो। मेरा अभी भी 3 है और उसका प्लेयर जगह खत्म। आंख नहीं हो। सो गाइस रिजल्ट आपके सामने है। सो आज भी जीत गया है और जय सो रहा है। तो आज भी जीत गया है पूजू और आज भी जीत गया है। कैसा लगा आज का चैलेंज वीडियो? अच्छा लगा तो प्लीज बहुत सारा लाइक और शेयर कर देना। और आप लोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना। तो इसका तबीयत खराब होने के बाद भी ये चैलेंज किया मेरे साथ, तो थैंक यू पूजू। सो इसके लिए प्लीज एक लाइक कर देना। लाइक करने बोलो, लाइक और सब्सक्राइब। ओके सो गाइस बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।